Good morning students, I am Steffi Sunny. Now I am going to teach you about different types of birds. Okay, birds means पक्षी या पंछी. ओके, बर्ड्स जो होते हैं वो कुछ भूमि पर भी होते हैं और कुछ आसमानों पे उड़ते हैं. बट सभी पक्षी लोग जो हैं वो सबसे ज़्यादा क्या करते हैं, उड़ते हैं. वो आसमानों में रहते हैं. उनका घर घोंसला पेड़ों पे होता है और आसमान जो खुला आसमान है वहाँ पे वो लोग अच्छे से ऐसे उड़ते हैं. ठीक है, और उनको उड़ने वालों को क्या बोलते हैं हम, बर्ड्स यानी कि पक्षी. ओके, तो दुनिया में भी बहुत तरह के पक्षी हैं. आज मैं आपको सिखाती हूँ. ओके, फर्स्ट वन इज डक. क्या बोलते हैं, डक, जिसको हम हिंदी में बोलते हैं बत्तख. आपने हिंदी वर्णमाला में सीखी होगी ब बत्तख, है ना, वो बत्तख, उसको क्या बोलते हैं, डक. डक जो है वो पानी में तैरते हैं और किनारों पे भी बैठते हैं और ये बहुत ही प्यारे होते हैं. और ये कौन से कलर के होते हैं, मोस्टली येलो कलर के होते हैं. ठीक है, तो फर्स्ट वन इज डक यानी कि बत्तख. सेकेंड इज हैन. हैन मतलब मुर्गी. आपको पता है हिंदी में, आपने इंग्लिश में भी सीखा होगा H for हैन, तो मुर्गी. मुर्गी तो आपको पता है घर पे भी होते हैं, है ना, आप सभी के घर में मुर्गी है. मुर्गी क्या देती है, अंडे देती है और वो हम खाते हैं, है ना, तो मुर्गी. और उसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं, हैन यानी कि H for हैन. ओके, देन पीकॉक. पीकॉक मतलब मोर. ठीक है, पीकॉक मोर भी है और मोरनी भी है. ठीक है, बट पीकॉक की खासियत क्या है, वो सबसे सुंदर पक्षी है. क्यों, क्योंकि पीकॉक के जो पंख होते हैं वो बहुत ही बड़े होते हैं और जब बारिश होती है तो पीकॉक जो है अपने पंखों को पूरा ऐसे फैला देते हैं और वो बहुत ही सुंदर दिखते हैं, इसलिए पीकॉक. ठीक है, जिसको हिंदी में हम बोलते हैं मोर. ठीक है, उसके बाद स्पैरो. स्पैरो मीन्स चिड़िया. स्पैरो जो है वो बहुत ही छोटी सी होती है और बहुत ही क्यूट होती है. उनकी चोंच भी बहुत ही नुकीली और पतली होती है और वो दिखने में भी बहुत ही क्यूट होते हैं. स्पैरो जो आपके घरों में भी आपने देखा होगा, उड़ उड़ के आते हैं, थोड़ी देर कभी पेड़ों पे बैठते हैं ना, तो स्पैरो, जिसको हम हिंदी में क्या बोलते हैं, चिड़िया. ओके, देन पैरट. पैरट तोता. ठीक है, P for पैरट आपने सीखा है ना, तोता. पैरट जो है ग्रीन कलर का होता है, उसकी चोंच रेड कलर की होती है और पैरट की खासियत क्या है, पैरट बोलता है. ये कोई भी पक्षी बोलते नहीं हैं लेकिन पैरट बोलता है, लेकिन तभी बोलता है जब हम उसको बोलना सिखाए. अगर हम बोलें कि पैरट, हम, आपको पता है पैरट का नाम नॉर्मली सभी क्या लिखते हैं, मिट्ठू. मिट्ठू तोता, आपने कहानियों में भी देखा होगा मिट्ठू तोता. मिट्ठू को अगर हम बोले मिट्ठू मिट्ठू तो वो भी वापस मिट्ठू मिट्ठू बोलता है. ठीक है, इसलिए पैरट जो है बाकी पक्षियों के कंपेयर करो तो पैरट एक ऐसा पक्षी है जो बोलता है. ठीक है, और पैरट को हिंदी में क्या बोलते हैं, तोता. देन आउल. आउल मतलब उल्लू. आपने हिंदी वर्णमाला में सीखी होगी उल्लू. ठीक है, तो वही है उल्लू जो दिन में नहीं सोता, जिसको दिन में दिखाई नहीं देता लेकिन रात में उसको सब कुछ दिखाई देता है. उल्लू को जो है, आउल को जो है रात को दिखाई देता है. देन 7 इज ईगल. ईगल मतलब बाज. ईगल जो है इन सभी से खतरनाक है ईगल. क्यों, क्योंकि ईगल जो है वो सबसे ऊंचा उड़ता है. आपको पता है ईगल की खासियत क्या है, वो जितना पास में है उसकी आंखें उतनी वीक होती है और वो जितना दूर ऊपर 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 जितना ऊपर उड़ता है उतनी उसकी आंखें और तेज़ हो जाती है ना. अगर आप दूर देखोगे तो आप सोचोगे कि कौन है, मुझे दिख नहीं रहा, लेकिन ईगल जो है वो जितना ऊपर को उड़ता है उतना उसको अच्छे से दिखाई देता है. ठीक है, और ईगल जो है बहुत ही डेंजरस है. क्यों, क्योंकि ईगल जो है वो बाकी लोगों को, जो एनिमल्स होते हैं उनको मार के खा जाता है. ठीक है, मार के मतलब मरे हुओं को वो चोंच चोंच करके खा लेता है. ठीक है, ईगल, जिसको हम हिंदी में बोलते हैं बाज. एंड द लास्ट वन इज पिजन. पिजन मीन्स
कबूतर। कबूतर वाइट और ग्रे कलर मिक्स होते हैं। और पिजन भी जो है उनकी आंखें रेड कलर की होती हैं, उनके पैर भी रेड कलर के होते हैं, बट वो दिखने में बहुत ही सुंदर होते हैं। और कबूतर, इसको हिंदी में बोलते हैं कबूतर। आपको पता है पुराने ज़माने में जब फ़ोन नहीं होता था, जब व्हाट्सएप नहीं होता था, जब फेसबुक नहीं होता था, लोग क्या लिखते थे? लेटर लिखते थे, हाय रितेशा, और हम कबूतरों को दे देते थे और वो कबूतर जो है उड़ उड़ के वो जो लेटर है वो रितेशा को दे देता था। ठीक है, तो कबूतर जो है पुराने ज़माने में मैसेज पास करने में हेल्प करता था। ठीक है, सो दिस इज पिजन, दैट इज कबूतर। हिंदी में बोलते हैं हम इसको कबूतर। ओके, सो टुडे वी लर्न अबाउट डिफरेंट टाइप्स ऑफ birds. Okay, I'm going to repeat all the birds name. First one is duck, hen, peacock, sparrow, parrot, owl, eagle and pigeon. Okay, these are the different types of birds. You have to learn this, you have to practice this. Okay, this is for all today. Thank you, have a nice day.